गए हैं टेस्टिंग के लिए। टोटल 3 फोन लॉन्च किए हैं, एक है Oppo Reno 15, एक है 15 Pro और एक है Oppo Reno 15 Pro Mini। तो इस वीडियो में हम फोकस करने वाले हैं Oppo Reno 15 और 15 Pro Mini पे। एंड एक चीज कहूंगा इस बार Oppo Reno सीरीज को लेके, इस बार की जो Reno सीरीज है ना, ये आपको एक्चुअली में पसंद आएगा। इनफैक्ट जब हम इस सीरीज को ऑफ द कैमरा टेस्ट कर रहे थे ना, तो जो Oppo में ये एक नया Reno Mini फोन आया ना, ओके, थोड़ा एक्साइटमेंट को होल्ड करता हूँ। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट चीज भी मुझे आपको बतानी है Oppo Reno 15 सीरीज को लेके। सब टेस्ट करेंगे, क्या चेंजेस है, क्या अपग्रेड है, क्या रिफाइनमेंट है लास्ट ईयर से, क्या खास है इस बार Oppo Reno 15 सीरीज में, सब बताएगा।